सो हेलो गाइस, हम पवन आ चुके हैं। हम फैक्ट्री पे उतरने जा रहे हैं आज, और हम देखते हैं कि कितने बंदे मार पाते हैं हम। और हमने सारे बंदे मार दिए, तो आप एक लाइक और एक सब्सक्राइब कर दीजिएगा। पहला आया, ये ले भाई, ये ले, आजा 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 ना भाई, क्या कर रहा है? इसके बैग में तो गन है, ये लूटने जरूर आएगा। लूटन दो लूटन दो। ओ भाई, कार 98 मिल गई। ओ भाई, खेल तक कम। रुक जा, वहाँ से हटा दे। आराम से मैडी मारेगा। चलो मुक्के से ही भिड़ते हैं चारों। हमने सब बंदों को मार दिया, खेल खत्म।